तो सरदार जी, भाई मेरे सामने वाले फ्लैट में लड़का लड़की रहते हैं, पता नहीं रोज वहां से रात को ताली बजाने की आवाज आती है। वो प्रैक्टिस करते होंगे ब्रो ताली बजाने की ना, जैसे अप्रिशिएट करना होता है लोगों को उस तरीके से। हाँ वो अप्रिशिएट करते होंगे, ऐसे प्रैक्टिस होती है उसकी। जैसे किसी ने कुछ अच्छा काम किया तो प्रैक्टिस करते हैं, ऐसे होता है। पता नहीं लगता कि वो रात को किसको बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। नहीं बर्थडे नहीं, अप्रिशिएट कर रहे हैं वो एक दूसरे को। इसमें क्या, ये तो बहुत छोटी सी बात होती है, इसमें क्या होता है, अपना रहता है। जैसे हम लोग जैसे कई बार हंसने लग जाते हैं रात को, इसका मतलब ये थोड़ी है हम स्टैंड अप कॉमेडियन बन गए उस तरीके से। छोटी मोटी चीजें होती हैं जो अप्रिशिएट करने वाली चीजें होती हैं। हाँ तो भाई वो रात को इसलिए आवाज आती होगी वहां से कि हो सकता है अगले भाई डांस परफॉर्मेंस वगैरह चलती हो उनकी। होता नहीं कई बारी कि आपको दिन में कहीं परफॉर्म करना है, आप ऐसे प्रैक्टिस कर रहे हो सकता है एक दूसरे को अप्रिशिएट कर रहे हो। अलग अलग कारण हो सकते हैं ब्रो इसके, तो मुझे तो इसमें कोई खराबी नहीं लग रही है। हाँ बाकी हो तुम बहुत बड़े वाले, ये तो बात पता लग गई है 2 मैसेजेस में।